नमस्कार। आज का संस्कृत श्लोका है अहो प्रकृति सदृश्यम श्लेष्मेन दुर्जनस्य च मधुरय कोपमायाति कटुकेयो रूपश्यामति। It means wicked people and calf has some resemblance. The way sweet raises cough and bitter taste medicine reduces it, similarly the wicked people gets angry on sweet speeches, but they get down when they hear bold justified points. इसका मतलब है दुर्जन और काफ में एक सादृश्य है। जैसे काफ मिठास पे बढ़ जाता है और तीखेपन पे घटता है, उसी तरह से दुर्जन व्यक्ति मीठे बोल पे गुस्सा करते हैं और कड़े जवाब पे चुप रहते हैं। थैंक यू।